इफ देयर आर टू प्लेन P1 एंड P2, प्लेन 1 की जो मिलर इंडिसेस है H1 K1 L1, प्लेन 2 की जो मिलर इंडिसेस है H2 K2 एंड L2, प्लेन 1 एंड प्लेन 2 बीच में जो एंगल है थीटा वो इक्वल टू कॉस इनवर्स H1 H2 प्लस K1 K2 प्लस L1 L2 डिवाइडेड बाय H1 की स्क्वायर प्लस K1 की स्क्वायर प्लस L1 स्क्वायर की स्क्वायर रूट इनटू H2 की स्क्वायर प्लस K2 की स्क्वायर प्लस L2 की स्क्वायर की रूट ओवर। अगर दो पैरेलल प्लेन दे रखा है तो समझ जाना उनकी मिलर इंडिसेस सेम होते हैं। तो पैरेलल प्लेन के बीच में जो डिस्टेंस होता है उसे इंटरप्लानर डिस्टेंस कहा जाता है। तो 1 बाय रिलेशन होता है। तो जो प्लेन होता है, ओ माय गॉड, प्लेन तो एक क्रिस्टल की होता है ना, तो वो प्लेन की, तो अगर पैरेलल प्लेन की जो मिलर इंडिसेस एच के एल होता है तो इंटरप्लानर डिस्टेंस की जो रिलेशन होता है 1/d² इक्वल टू h² डिवाइडेड बाई a² प्लस k² डिवाइडेड बाई b² प्लस l² डिवाइडेड बाई c² होते हैं। तो 1/d इक्वल टू दिस टर्म। यहाँ पर ए बी सी आर एज लेंथ ऑफ द क्रिस्टल्स फॉर क्यूबिक सिस्टम और फॉर क्यूब a इक्वल टू b इक्वल टू c और इक्वल टू a से d क्या हो जाता है ना, a डिवाइडेड बाय रूट ओवर ऑफ h² प्लस k² प्लस l²।